वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा अबू बकर ताहर वल्द ताहर महमूद। अबू बकर बेटा आप रेडी हैं तो आ जाएं, शाबाश। अच्छा, आपका पहला ही टेस्ट है अबू बकर। अबू बकर होम रो है, एक सवाल भी आपसे पूछना है, तैयारी है? आप मुझे बता दें कि माउस किसने इन्वेंट किया? क्या चीज़? नहीं, डॉगलस इंगलबर्ट। ठीक है, ठीक है, आपके जहन में रह गया है, बस ज़रा करेक्ट कर लें इसे। ठीक है, तैयार है तो फिर बैठे। देखें जी, जो है वो अबू बकर हमें क्या रिजल्ट देता है। यस, चलें बुक किसी की उठा लाएं फिर आप अभी तो हम जो है वो यहाँ मेंशन कर देंगे। वीडियो तो बनी जानी है, फिर आपकी वीडियो लिख देंगे उस पर। हाँ हाँ ठीक है। अबू बकर बड़ा स्लो है, मुझे लगता है अबू बकर प्रैक्टिस नहीं करता, लेकिन खैर। यार पेंसिल रेड किधर है? चार्ल्स बेबेज। ये कंप्यूटर भी चल रहा है अबू हरेरा, इस पर चाहो तो आप बैठ सकते हो। यार हार्ड पे भी करके देखो एक आध। हाँ प्रैक्टिस तो करके देखो, सभी पे उंगलियां चलनी चाहिए, कीबोर्ड किसी भी तरह का हो। अब जॉब में हम अपना कीबोर्ड थोड़ी लेके जाएंगे। नहीं, नहीं लेके जा सकते। ये बटन दबाने वाला है उसका। एक हारिस इधर आओ, ये चलाना कंप्यूटर। शाबाश शाबाश अबू बकर, आप कोई हाथ चलने लग गए हैं, लेकिन हाथ रखे ही नहीं है सही माशाल्लाह मेरे ख्याल में। नहीं लॉन्ग पे करना था, बस एक ही दफ़ा इसने करना है लॉन्ग पे। इसके ज़रा हाथ भी फलमाएं बेटा, ज़रा थोड़ा सा करीब जाके ना, जब ये टाइपिंग कर रहा है। हाँ हैंड नज़र आने चाहिए वीडियो में। हाँ बेटा, हाथ ही नहीं सही रखे गए तो फिर स्पीड कैसे बनेगी। चलें ये सही करवाते हैं आपके, अभी आप कंप्लीट कर लें। आपकी बारी है अभी। नहीं उधर चले जाएं, फिर उधर चले जाएं। हाँ यार ये फलमाएं ज़रा नज़दीक जाके, वीडियो बंद ना करें, वीडियो चलती रहे। और आप आ जाए मेरे पास अबू बकर, स्कोर भी याद कर लें। आप भी आ जाए जी कैमरा लेके इस तरफ, हमारी तरफ, दोनों की तरफ। क्या स्कोर है बेटा बोलना? स्कोर जी 21, 21 स्कोर है जी। गलतियाँ हैं 27, 27 और टाइम है 2 मिनट 50 सेकंड। यार हाथ कैसे रखते हैं कीबोर्ड पे कि ये रख के तो दिखाना मुझे, यहाँ पे सिर्फ हाथ रखने हैं।
तो फिर आप ऐसे लिख रहे थे? नहीं यार, आपने तो हाथ उठा लिए थे और आप कीबोर्ड को भी देख रहे थे, फिर आपने ऐसे ही कर लिए थे हाथ उंगलियाँ जो है वो। ये गलत तरीका है बेटा, ये नहीं सही है। आपने तो हाथ, आपकी उंगलियां जुड़ सी जानी चाहिए 4 बटनों के साथ, और वहीं से हिंट लें। सॉफ्टवेयर हमारे सामने है, तभी स्पीड नहीं बनी हमारी, 21 रह गई है। कम स्पीड है, बड़ी कम स्पीड है। लेकिन अगली दफ़ा जो है वो कोशिश करें कि मैं बस जो चीज़ देखूंगा वो आपके हाथ वगैरह देखूंगा, जो सही रखें आप देखेंगे कि स्पीड ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ हो जाएगी। ठीक है, शाबाश मेरा बेटा, अभी हमने नोट कर लिया है। उम्मीद है कि अगली दफ़ा बेस्ट हो जाएगी। थैंक यू, ले जाएँ। ठीक है जी, थैंक यू।